दोस्तों, अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में आवाज़ कम हो गया है और आप ठीक कराने का सोच रहे हो तो ऐसा सोचना भी मत, क्योंकि हर कंपनी अपने फ़ोन में एक सीक्रेट सेटिंग देता है जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को 200 गुना तक बढ़ा सकते हो। इतना आवाज़ बढ़ जाएगा आपको यकीन नहीं होगा। जानना चाहते हो इस ट्रिक के बारे में? तो सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन करके गूगल पे सर्च कीजिए गेट हिंदी। जो फर्स्ट वेबसाइट आई गेट हिंदी का, उस पर क्लिक करिए और ऊपर सर्च बार में आपको लिखना है वॉल्यूम बूस्टर लिखेंगे। जो पहला पोस्ट आए उस पोस्ट पे क्लिक करके नीचे स्क्रॉल करें, इंस्टॉल बटन आएगा, यहां पे क्लिक करके एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ऐप को ओपन करें। फिर इस परमिशन को ऑन कर दीजिए और नीचे बूस्टर को पूरा बढ़ा दीजिए और वॉल्यूम को भी पूरा बढ़ा दीजिए। उसके बाद साउंड सुन के देखिए, आपके कानों पे यकीन नहीं होगा, ट्राई करें।